अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। तो आज आपको दिखाएंगे होंडा CD70 2004 मॉडल 2004 मॉडल का साउंड टेस्ट। तो वीडियो को मेरी देखिएगा लाजमी। इसमें हम इस मोटरसाइकिल का साउंड टेस्ट करते हैं और इसे स्टार्ट करते हैं, देन आपको साउंड चेक कराते हैं इसके इंजन का, इसके सिलेंसर का। तो मेरी वीडियो को आपने लाजमी देखना है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो बाइक को जनाब हमने स्टैंड पे खड़ा कर लिया। अब हम इसको ऑन करते हैं, देन आपको साउंड चेक कराते हैं। अब इंजन सिलेंसर को बंद करते हैं, इंजन का साउंड सुनते हैं। तो आपको मैंने साउंड चेक कराया इसका। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको बाइक का साउंड कैसा लगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।